एक पुरसुकून सब्ज गांव में जो एक छोटे से जंगल के करीब था, बीनी नाम का 9 साला एक तजस्सुस भरा लड़का रहता था। बीनी को मशीनों और गाड़ियों से दुनिया की हर चीज से ज्यादा मोहब्बत थी। जब दूसरे बच्चे खेल कूद में मसरूफ होते थे तो बीनी गाड़ियों को देखना और ये ख्वाब देखना पसंद करता था कि एक दिन वो अपनी खुद की गाड़ी बनाएगा। वो हर रोज तसव्वुर करता था कि वो दुनिया की सबसे खूबसूरत गाड़ी बनाएगा। एक रोशन और धूप वाले दिन बीनी ने एक ऐसी जगह जाने का फैसला किया जहां ज्यादातर लोग जाना पसंद नहीं करते थे, शहर के किनारे पर मौजूद पुराना कबाड़ खाना। वो कबाड़ खाना पुरानी जंग आलूद गाड़ियों, टूटे हुए धाती हिस्सों, गर्द आलूद इंजनों और पुराने टायरों के ढेरों से भरा हुआ था। नीले आसमान में बहुत से परिंदे उड़ रहे थे और हल्की हुआ इर्द गिर्द खड़ी लंबी घास को आहिस्ता आहिस्ता हिला रही थी। लेकिन डरने के बजाय बीनी को बहुत जोश महसूस हो रहा था। बीनी खुशी से बोला, शायद मुझे यहाँ कोई खास चीज मिल जाए। वो आहिस्ता आहिस्ता लोहे के ढेरों के दरमियान चलने लगा। अचानक वो रुक गया। पुराने टायरों के एक ढेर के नीचे इसे एक बहुत पुरानी और टूटी हुई गाड़ी नजर आई। वो गाड़ी बिल्कुल खस्ता हाल लग रही थी। इसका रंग अलिफाड़ चुका था, शीशे गिर्द से भरे हुए थे और टायर बिल्कुल पिचके हुए थे। ज्यादातर लोग इसे बेकार समझते, लेकिन बीनी की आंखें जोश से चमकने लगे। बीनी एतमाद से बोला, इस गाड़ी को बस थोड़ी मोहब्बत और मेहनत की जरूरत है। करीब ही कबाड़ खाने का मालिक, एक दोस्त मिजाज बूढ़ा कछुआ जिसका नाम टॉमी था, इसे देख रहा था। बीनी ने अदब से पूछा, क्या मैं ये पुरानी गाड़ी खरीद सकता हूँ? टॉमी हंसते हुए बोला, इस पुरानी गाड़ी को तो कोई नहीं चाहता। अगर तुम वाकई लेना चाहते हो तो चंद सिक्कों में ले जाओ। बीनी ने खुशी खुशी चंद सिक्के दिए और फखर से अपनी नई गाड़ी को देखने लगा। इसने गाड़ी को हाथ लगाया और मुस्करा कर बोला, एक दिन ये एक शानदार लग्जरी कार बन जाएगी। और इसी बड़े ख्वाब के साथ बीनी ने अपनी जबरदस्त मुरम्मत की मुहिम शुरू कर कबाड़ खाने से पुरानी गाड़ी खरीदने के बाद बीनी ने इसे एहतियात से धक्का देकर अपने घर के करीब मौजूद छोटे से गैराज तक पहुंचाया। गैराज सादा सा था, मगर वहां बहुत से औजार, पुराने पुर्जे और पीचों के डब्बे रखे हुए थे। बीनी ने गाड़ी को गौर से देखा और एक गहरी सांस ली। वो मुस्करा कर बोला, वाह, इस गाड़ी को वाकई बहुत ज्यादा काम की जरूरत है। गाड़ी पर हर तरफ गिर्द जंग और मकड़ी के जाले लगे हुए थे। शीशे इतने गंदे थे कि बीनी को अंदर देखना भी मुश्किल हो रहा था। लेकिन बीनी परेशान नहीं था। वो अपने काम को शुरू करने के लिए बहुत पुरजोश था। सबसे पहले इसने एक बड़ी बाल्टी में पानी और साबुन भरा। फिर उसने एक स्पंज उठाया और एहतियात से गाड़ी को धोना शुरू कर दिया। आहिस्ता आहिस्ता मिट्टी और गिर्द साफ होने लगी। बाहर परिंदे चहचहा रहे थे और गर्म धूप गैराज की खिड़की से अंदर आ रही थी। काफी देर तक सफाई करने के बाद गाड़ी पहले से कहीं बेहतर नजर आने लगी। बीनी खुशी से बोला, जबरदस्त, अब ये दोबारा एक असली गाड़ी जैसी लग रही है। फिर बीनी ने गाड़ी का बोनट खोला और इंजन को गौर से देखा। वो रिंच उठाते हुए बोला, हिमम, इस इंजन को ठीक करने की जरूरत है। इसने इंजन के गिर्द आलूद हिस्सों को साफ किया, ढीले बोल्ट किस दिए और कुछ टूटी हुई तारें भी बदल दे। फिर इसने टायरों को चेक किया और पिचके हुए टायरों में हवा भर दी। ये काम आसान नहीं था, मगर बीनी ने हिम्मत नहीं हारी। कई घंटों की मेहनत के बाद बीनी पीछे हिटकर फखर से गाड़ी को देखने लगा। वो खुशी से बोला, ये तो पहले से बेहतर हो रही है। लेकिन बीनी जानता था कि ये तो सिर्फ शुरुआत है। जल्द ही वो अपने मंसूबे का सबसे दिलचस्प हिस्सा शुरू करने वाला था, इस पुरानी गाड़ी को एक चमकती हुई लग्जरी कार में तब्दील। अगली सुबह बनी बहुत जल्दी जाग गया। वो बहुत पुरजोश था क्योंकि आज वो गाड़ी को खूबसूरत बनाना शुरू करने वाला था। बनी अपने गैराज में गया और पुरानी गाड़ी को गौर से देखने लगा। अब गाड़ी पहले से बेहतर चल रही है, इसने कहा, लेकिन ये अभी भी पुरानी लगती है। अब वक्त है इसे बिल्कुल नया रूप देने का। सबसे पहले बनी ने गाड़ी को दोबारा अच्छी तरह साफ किया ताकि बाकी मांदा गर्द और जंग भी खत्म हो जाए। फिर इसने गाड़ी के शीशों और टायरों को कागज से ढांप दिया ताकि उन पर पेंट ना लगे। इसके बाद बनी ने चमकदार सुर्ख रंग की एक बड़ी डिबिया खोली। वाह, ये रंग गाड़ी को बहुत शानदार बना देगा, इसने खुशी से कहा। इसने रूलर को पेंट में डुबोया और आहिस्ता आहिस्ता गाड़ी पर रंग करना शुरू कर दिया। ऊपर, नीचे, दाएं, बाएं,
आहिस्ता आहिस्ता जंग आलूद पुराना लोहा चमकदार सुर्ख रंग के नीचे छुपने लगा। गैराज में ताज़ा पेंट की खुशबू फैल गई और खिड़की से आने वाली धूप इस रंग को और भी चमकदार बना रही थी। बनी कई घंटों तक बहुत एहतियात से काम करता रहा। कभी कभी वो पीछे हिटकर अपनी मेहनत को देखता और फखर से मुस्करा देता। ये तो वाकई एक लग्जरी कार जैसी लगने लगी है, इसने जोश से कहा। पहली तह मुकम्मल करने के बाद बनी ने पेंट को खुश्क होने दिया। इस दौरान इसने गाड़ी की हेडलाइट्स साफ की और आईनों को इस कदर चमकाया कि वो चमकने लगे। बाद में इसने पेंट की एक और तह लगाई ताकि गाड़ी और ज्यादा चमकदार नजर आए। अब गाड़ी बिल्कुल मुख्तलिफ लग रही थी। ये अब वो गर्द आलूद पुरानी गाड़ी नहीं रही थी जो कबाड़ खाने में पड़ी थी। ये आहिस्ता आहिस्ता एक खास और शानदार गाड़ी बन रही थी। बनी ने अपने हाथ कमर पर रखे और फखर से अपनी मेहनत को देखा। एक दिन इसने बड़ी मुस्कुराहट के साथ कहा, यह पूरे शहर की सबसे खूबसूरत गाड़ी होगी। लेकिन बनी जानता था कि अभी एक अहम काम बाकी है। अब वो गाड़ी के अंदरूनी हिस्से को डिज़ाइन करेगा और इसे एक हकीकी लग्जरी गाड़ी की तरह आरामदेह बनाएगा।